अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नुमिनु बिही व नतवक्कलु अलैह व नऊजु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुज़िल्ल लहु व मन युज़लिलहु फला हादिया लह व अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बाद فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم واشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار اما بعد اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم قد كانت لكم اسوه حسنه في ابراهيم والذين معه اذ قالوا لقومهم انا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوه والبغضاء ابدا حتى تؤمنوا بالله وحده الا قول ابراهيم لابيه لا استغفرن لك تھوڑی سی آواز کھول ہر قسم کی تعریفات اللہ مالک الملک کے لیے ہیں جنہوں نے جنات اور انسان کو حقیقی معنوں میں اپنی پوجا اپنی بندگی اور اپنی عبادت کے لیے بنایا ہے۔ جنات اور انسان کی تخلیق کا حقیقی اور بنیادی مقصد یہی تھا کہ وہ بارگاہ رب العالمین میں آیا کریں، اپنی جبین نیاز کو مالک کائنات کی بارگاہ میں آ کے جھکایا کریں، اپنے دستے سوال کو کبریا کی بارگاہ میں آ کے پھیلایا کریں، اپنی کمر کو حالت رکوع کی بارگاہ میں آ کے ہم کیا کریں، اسی کی تکبیر کی صداؤں کو بلند کیا کریں، اسی کی تحلیل کے آوازوں کو اجاگر کیا کریں، اسی کے تسبیح گیت گایا کریں۔ چنانچہ ارشاد ہوا وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، اور میں نے نہیں بنایا جنات اور انسان کو مگر اپنی پوجا اپنی بندگی اور اپنی عبادت کے لیے۔ حمد و ثنا کے بعد عرب عرب انگنت اور بے شمار درود و سلام ہوں اس ہستی اقدس و مقدس پر کہ جن نام نامی اور اسم گرامی محمد کریم صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ وصحابہ وبارک وسلم ہے۔ اللہ رب العزت نے امام الہدا علیہ الصلاۃ والسلام کو اہل کائنات کی ہدایت اور ان کی رہنمائی کے لیے مبعوث فرمایا، اور آپ کی ذات بابرکات کے ذریعے اہل کائنات کی ہدایت اور ان کی رہنمائی کا خوب بندوبست فرمایا۔ اللہ رب العزت نے امام الہدا علیہ الصلاۃ والسلام کی سیرت طیبہ میں طرح طرح کی خصوصیات کو ودیت فرما دیا تھا اور گوناگو قسم کی صفات کو آپ کی ذات اقدس و مقدس کا حصہ بنا دیا تھا، اور ان تمام باتوں سے بڑھ کر یہ کہ میرے آقا کی زندگی میں کوئی صبح ایسی نہیں آئی، کوئی شام اور کوئی رات ایسی نہیں آئی، دکھوں کی کوئی گھڑی اور شوں کا لمحہ ایسا نہیں آیا جب مالک کائنات نے اپنی تائید کو، اپنی نصرت کو اور اپنی حمایت کاملہ کو آپ کے شامل حال نہ فرمایا ہو۔ اور ان تمام باتوں سے بڑھ کر یہ کہ عرش کے رب نے اپنی آخری کتاب حمید کو سید العرب والعجم امام المتقین والابرار حضرت اشرف الانبیاء والمرسلین جناب خاتم النبیین حضرت محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب اثر پہ نازل فرما دیا تھا۔ یہ کتاب کیا ہے؟ علم کا، حکمت کا، دانائی کا، روشنی کا، خوشبختی کا، عروج کا، اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ تعلق کو استوار کرنے کا اور جنت کی شارع پہ چلنے کا ایک عظیم الشان ڈاکومنٹ ہے۔ اس کا ہر لفظ سچا اور سچا ہے۔ اس کے لفظ میں جہاں پر سچائی ہے وہیں پر اس کا ہر لفظ اتنا قیمتی ہے اور اتنا جداگانہ اور منفرد حیثیت کا حامل ہے کہ پوری کائنات کے جن و انس مل کر بھی اس کی نظیر کو پیش نہیں کر سکتے۔ قُلْ إِنِ اجْتَمَعَتِ الْإِنْسُ وَالْجِنُّ عَلَىٰ أَن يَأْتُوا بِمِثْلِ هَٰذَا الْقُرْآنِ لَا يَأْتُونَ بِمِثْلِهِ وَلَوْ كَانَ بَعْضُهُمْ لِبَعْضٍ ظَهِيرًا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ خود اعلان فرماتے ہیں، اگر روئے زمین کے انسان اور جنات جمع ہو جائیں اور ان کی ایک ہی خواہش ہو کہ ہم اس کلام جیسا کلام بنا لیں تو وہ ہرگز ایسا نہیں کر سکتے۔ وَلَوْ كَانَ بَعْضُهُمْ لِبَعْضٍ ظَهِيرًا، اگر سارے کے سارے ایک دوسرے کے مددگار بھی کیوں نہ بن جائیں، معاون بھی کیوں نہ بن جائیں، ایک انڈیویجول ایفرٹ ہوتی ہے اور ایک کلیکٹیو ایفرٹ ہوتی ہے۔ جو کلیکٹیو ایفرٹ ہوتی ہے اس کے اندر مشاورت بھی ہوتی ہے، معاونت بھی ہوتی ہے، ڈسکشن بھی ہوتی ہے،
चुनाचे बहुत से मुश्किल काम और कई मरतबा दुनिया की नज़र में आने वाले नामुमकिन काम मुशावरत के जरिए मंजर आम के ऊपर आ गए। राइट बरादरान ने जिस वक़्त हंडिया के ऊपर ढक्कन को उछलते देखा उबलते पानी के साथ, तो उन्होंने जहाज के तस्वीर को कशीद किया। कभी किसी ने सोचा था कि टनों वजनी लोहा हवा के अंदर उड़ सकता है, लेकिन कलेक्टिव एफर्ट के साथ, सोचो बचार की कुव्वत के साथ, ताकत के साथ बहरी जहाज के बाद हवाई जहाज का तस्वीर भी मंजर आम के ऊपर आ गया। जिस तरह बहरी जहाज समंदर की लहरों के ऊपर चलता है, इसी तरह हवाई जहाज जो होता है वो हवा की लहरों के ऊपर चलता है, और हवा के ऊपर इतना हल्का हो जाता है कि उसके इंजनों से निकलने वाली जो हवा को प्रेशर के साथ पीछे फेंकने वाली टेक्नोलॉजी होती है, उसकी मदद के साथ वो फदाए बसीत में उड़ता चला जाता है। और हजरात ग्रामी कदर कुदरत कामिला पहला तबारक व ताला की गौर कीजिए, जहाज के वो इंजन जो अपनी मुसलसल गर्दिश की वजह से इंतहाई गर्म हो जाते हैं, उनको अल्लाह तबारक व ताला ने सहारा और संभाला देने के लिए एक अजीब किस्म का मामला फरमाया। आप जू जू फजा के अंदर ऊपर जाते हैं, फजा का टेम्परेचर गिरता चला जाता है, गिरता चला जाता है, हत्ता के नुकता इन जमात से भी नीचे आ जाता है, फ्रीजिंग पॉइंट से भी नीचे आ जाता है। जहाज जब प्रवास कर रहा होता है तो -30 डिग्री सेंटीग्रेड, -40 डिग्री सेंटीग्रेड, -50 डिग्री सेंटीग्रेड, -60 डिग्री सेंटीग्रेड में गुजरते हुए जहाज के वो पर, और इसका इंजन जब वो धुएं को छोड़ता है तो जहां पर हरारत पैदा होने के इम्कान मौजूद थे, अल्लाह तबारक व ताला ने यख बस्ता हवा के जरिए जहाज के इंजनों को ऐसा इन्वायरमेंट प्रोवाइड किया कि जहाज के इंजन जो थे वो खुद बहुत ठंडक की तरफ माइल हो गए। हजरात ग्रामी कदर न्यूटन एक मरतबा एक दरख्त के नीचे बैठा हुआ था, उसने ऊपर से सेब को गिरते देखा। सेब को गिरते देख के उसके दिन में एक ही ख्याल उभरा, क्या वजह है कि सेब जो है वो ऊपर जाने की बजाय नीचे की तरफ आ रहा है। उसको यह बात समझ में आई कि जमीन में कैसी मकनातीसी कुव्वत मौजूद है जिसको ग्रेविटी या कश्य शकल के नाम से जाना जाता है। हजरात ग्रामी कदर ग्रेविटी के कवानीन मारदे वजूद में आए। गलीलियो ने पेंडुलम की हरकत को देखा, उसने उसके नतीजे के अंदर ने से ने कवानीन को वदा किया। हजरात ग्रामी कदर अकल इंसानी के इज्तिमात ने क्लोनिंग जैसी टेक्निक्स को ईजाद किया, लेकिन हजरात ग्रामी कदर वो कायनात का एक ही जॉब है और वो कायनात का एक ही काम है जो अकल इज्तिमाई कभी भी नहीं कर सकती। और वो काम क्या है? कुल्ला इनजितामातिल इंसु वल जिन अला अन यातू बिमिस्लि हादल कुरान ला यातू नबी मिसली ही वलऊ का नबाद हम लिबाद इन जहीरा। रूए जमीन के इंसान और जिन्नात अगर जमा हो जाएं और उनका नुक्ता फोकल पॉइंट एक ही हो, फोकल पॉइंट ये हो कि हमने कुरान मजीद के कलाम जैसा कलाम बनाना है, वो रूए जमीन के इंसान और जिन्नात जमा होकर ये काम कभी भी नहीं कर सकते। हजरात ग्रामी कदर अल्लाह तबारक व ताला ने इस कलाम को निकलवाया भी किसके लबाए मुबारका से, जिसने पूरी की पूरी जिंदगी किसी उस्ताद से अदब को हासिल नहीं किया, अदब की तालीम को हासिल नहीं किया, पूरी की पूरी जिंदगी किसी मुअल्लिम के सामने जानू तलम्मुस को तय नहीं किया, किसी शेखुल हदीस व शेखुल तफसीर से इल्म को हासिल नहीं किया, किसी माहिर लिसानियात से मामलात के बारे में असालीब को हासिल नहीं किया, ये किसके लबों से अल्फाज निकले? हजरत ग्रामी कदर हजरत हाली ने कहा था, उतर कर हिरा से सुए कोम आया और एक नुस्खाए की मियाँ साथ लाया, मसे खाम को जिससे कुंदन बनाया, खरा और खोटा अलग कर दिखाया, वो बिजली का कड़का था या सोते हादी, अरब की जमी जिसने सारी हिला दी, ये उसके लबों से अल्फाज निकले। व मा कुंत तत्लू मिन कबली ही मिन किताबिन वला तखुत्तुहु बियमीनिक इज़ल्लर्ताबल मुब्तिलून बल हुआ या तुम बय्यिनातुन फी सुदूरिल्लज़ीना ऊतुल इल्म।
अल्लाह तबारक व ताला हुदे एलान फरमाते हैं, आज से पहले आपने किसी किताब को ना पढ़ा, ना आपने किसी किताब को लिखा। आपने क्या किया, आपके लबों से ऐसे अल्फाज निकले कि अगर आपने किसी के सामने सानुए तलम्मुस को तय किया होता, किसी की शागिर्दी को इख्तियार किया होता, किसी मकतब के अंदर एडमिशन लिया होता, तो उस मौके के पकड़ शक करने वाले शक करते तो उनके शक के अंदर कोई काबिले तवज्जो बात होती। लेकिन आपने तो किसी के सामने जानुए तलम्मुस को तय ही नहीं किया, आपने किसी कॉलेज यूनिवर्सिटी से इलम को हासिल ही नहीं किया, आपने किससे इलम को हासिल किया। मैंने पहले भी कई मरतबा ये बात कही, हमने उलमा से इलम को हासिल किया, हमने हजरत अल्लामा शहीद से इलम को हासिल किया, उन्होंने हाफिज मोहम्मद गोंदलवी से इलम को हासिल किया, उन्होंने हाफिज अब्दुल मन्नान वजीराबादी से इलम को हासिल किया, उन्होंने सैयद नसीर हुसैन मुहद्दस देलवी से इलम को हासिल किया, उन्होंने शाह अब्दुल अजीज से इलम को हासिल किया, उन्होंने शाह इसहाक से इलम को हासिल किया, उन्होंने शाह अब्दुल अजीज से इलम को हासिल किया, उन्होंने शाह वलीउल्लाह से इलम को हासिल किया, उन्होंने शाह अब्दुल रहीम से इलम को हासिल किया। बढ़ती बढ़ती बात अमीरुल मोमिनीन फिल हदीस हुज्जतुल्लाह फिल अर्श जबलुल हिफ्स हजरत इमाम बुखारी तक बात पहुंची, उन्होंने इलम को हासिल किया। तर्जुमान सुन्नत हजरत अहमद इब्ने हम्बल से हासिल किया, उन्होंने इलम को हासिल किया। इमाम इल्म व हिल्म हजरत शाफई से हासिल किया, उन्होंने इलम को हासिल किया। हजरत इमाम दारुल हिजरा हजरत इमाम मालिक से हासिल किया, उन्होंने इलम को हासिल किया। हजरत शेखुल कुरान हजरत इमाम नाफे से हासिल किया, उन्होंने इलम को हासिल किया। हजरत मुहद्दिस उम्मत हजरत अब्दुल्ला इब्ने उमर से इलम को हासिल किया, उन्होंने इलम को हासिल किया। हजरत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इलम को हासिल किया। लेकिन जब हजूर की बारी आई, हजूर ने इलम को हासिल किया, अल्लामुल गुयूब से हासिल किया, सत्तारुल अयूब से हासिल किया, गफ्फारुज जुनूब से इलम को हासिल किया, काबिलुत तौब से इलम को हासिल किया, शदीदुल इकाब से इलम को हासिल किया, अलीम से इलम को हासिल किया, अल्लाम से इलम को हासिल किया, खबीर से इलम को हासिल किया, समी से इलम को हासिल किया, बसीर से इलम को हासिल किया। हजरात गिरामी का अल्लाह का इल्म भी लाजिल्लु रब्बी वला यंसा के तहत हर किस्म की हता से पाक है, और हजरत रसूलुल्लाह का इल्म भी हर किस्म की हता से पाक है। इस कुरान मजीद का जो मजमून भी उठाएं, उसमें एक अजीब खुशबू है। उस खुशबू को सूंघते सूंघते इंसान जो है हैरान रह जाता है कि इसमें इतनी गहरी खुशबू है जो गुलाब के फूल के अंदर भी मौजूद नहीं है। इसमें एक ऐसी चमक है जो अल्लाह तबारक व ताला की कसम है सोने के अंदर भी वो चमक मौजूद नहीं है। इसके अंदर एक ऐसी कीमती है, ऐसी कीमती चीज है जो मोतियों के अंदर भी मौजूद नहीं है। हजरात ग्रामी कदर, अल्लाह तबारक व ताला ने कुरान मजीद को अपने फजल रहमत से कायनात की एक ऐसी किताब के तौर पर मुतारफ फरमाया जिसके अंदर ना किसी किस्म की कमी है, ना किसी किस्म की कजी है, न टेरापन है, उजाला ही उजाला है, रोशनी ही रोशनी है। हजरात ग्रामी कदर, इसी किताब हमीद का एक इंतहाई अहम उनवान जिसके अंदर हजरत इब्राहिम की सीरत और किरदार से हमें मुतारफ करवाया गया कि आप न रोब के सामने झुके, न बुत कदे के अंदर आपने बस्ती वालों के दबाव को कबूल किया, न दबर दरना आग की चिता में उतरते हुए आपने मौत के खौफ को कबूल किया, न आपने दरबार नमरूद के अंदर बादशाह वक्त की हैबत को कबूल किया, न आपने सैयदना इस्माइल और हजरत हाजरा की मोहब्बतों को दिल पे गलबा पाने दिया, ना आपने हजरत इस्माइल के गले गप्पत छुरी को चलाते हुए अल्लाह की मोहब्बत के मुकाबले में किसी और मोहब्बत को तरजीह दी। हजरत ग्रामी कदर, हजरत इब्राहिम की सीरत से एक और सबक भी हासिल हुआ जिसका जिक्र अल्लाह तबारक व ताला के फजल करम से आज मैं आपके सामने करने के लिए जा रहा हूं। अल्लाह ने इस अमर का ऐलान फरमा दिया। हजरत इब्राहिम की जिंदगी और उनके साथियों की जिंदगी हम सब के लिए बेहतरीन नमूना है। वजह क्या है? वजह यह है कि उन्होंने जहां पर अल्लाह तबारक व ताला की तौहीद के साथ वालेहाना वस्तगी को इख्तियार किया, वहां पर उन्होंने कायनात के लोगों को मोहब्बतों का एक ऐसा तस्वुर दिया जो कायनात में उससे पहले मफकूत था, जो कायनात में उससे पहले हकीकत के अंदर मुरवज नहीं था, जो कायनात के अंदर उससे पहले राज नहीं था। वो तस्वुर क्या था?
वो तसव्वुर ये था, मोहब्बत भी अगर होनी चाहिए तो अल्लाह की निस्बत से होनी चाहिए, और नफरत भी अगर होनी चाहिए तो अल्लाह तबारक व तआला की निस्बत से होनी चाहिए। हजरत ग्रामी का दावत इब्राहिम क्या है? इद कालू लिकौमिहिम, उन्होंने उनके रुफका ने अपनी कौम के लोगों को मुहातिब होके कहा था कफरना बिकुम, और उन्होंने कहा हम तुम्हारा इनकार करने वाले हैं, इन्ना बुराउ मिनकुम व मिम्मा ताबुदून मिन दूनिल्लाह, हम तुम सभी बरात का इजहार करते हैं, तुम्हारे मबूतों से भी बरात का इजहार करते हैं, कफरना बिकुम हम तुम्हारा इनकार करते हैं, वबदा बैनना व बैनकुमुल अदावतु वल बगज़ाउ अबदन हत्ता तुमिनु बिल्लाहि वहदा, और हमारे तुम्हारे दरमियान अदावत और बुगस की बुनियादें डल चुकी हैं हमेशा के लिए। याद अलग के तुम तो हीदे कादर मुतलक पे ईमान नहीं ले आते। आज लोग कहते हैं असल भाईचारा इंसानी भाईचारा नहीं, असल भाईचारा इस्लामी भाईचारा नहीं बल्कि इंसानी भाईचारा है। हजरात ग्रामी कदर यह तसव्वुर बातिल है, यह तसव्वुर बिल्कुल गलत है। असल भाईचारा रूए जमीन के ऊपर इस्लामी भाईचारा है, ईमानी भाईचारा है। इंसानों के अंदर तो कई ऐसे हैं जो अल्लाह तबारक व तआला के दुश्मन हैं। इंसानों में अबू जहल भी पैदा हुआ, नमरूद भी पैदा हुआ, फिरौन भी पैदा हुआ, कारून भी पैदा हुआ, हामान भी पैदा हुआ, अबू लहब भी पैदा हुआ। क्या हमारा उनके साथ भाईचारा है? हजरात ग्रामी कदर हमारा अल्लाह तबारक व तआला के बागियों के साथ कोई भाईचारा नहीं। मुसलमान का भाईचारा अगर होता है तो वहदहु ला शरीक लहू की निस्बत से होता है। हजरात ग्रामी कदर मुझे अभी तक याद है ईदी साहब का इंतकाल हुआ, बड़े बड़े अजीब किस्म की बातें सुनने को मिली। बाद लोगों ने यहां तक बकवासियात की कि ईदी साहब आज फौत हुए तो मादल्ला सुम्मा मादल्ला, अल्लाह भी शर्मिंदा हो गया कि आज ऐसा बंदा जो है दुनिया से उठ रहा है जिसने इंसानी भाईचारे के लिए और इंसानियत की हिदमत के लिए सब कुछ तज कर दिया। ईदी साहब के ईमान और इस्लाम की कैफियत का अल्लाह को पता है। अल्लाह किसी के इस्लाम और ईमान को जाया नहीं करता। अगर वो अल्लाह तबारक व ताला के ताबेदार थे तो अल्लाह तबारक व ताला उनको लाजमन अपनी जन्नतों में दाखिल करेगा। अगर वो अल्लाह तबारक व ताला के नाफरमान थे, अल्लाह ना करे अल्लाह ना करे, फिर भी हमारी दुआएं उनके लिए हैं, इसलिए कि हम मुसलमान होने के नाते हमेशा उस शख्स के लिए दुआ गो रहते हैं जो अपनी निस्बत इस्लाम के साथ करता है। हजरात ग्रामी कदर लेकिन सोचने की बात यह है, ये जो बातिल किस्म के तसव्वुरात ने आज हमारे मुआशरे को झकड़ा हुआ है कि इस्लामी भाईचारे को नजरअंदाज कर दिया गया और इंसानी भाईचारे की बातें हो रही हैं। इंसानी भाईचारा क्या है? मफादात की एक जंग है। इंसानी भाईचारा क्या है? जमीर फरोशी की एक दास्तान है। इंसानी भाईचारा क्या है? अल्लाह से बगावत की एक पूरी की पूरी दस्तावेज है। हजरात ग्रामी कदर कल तक हान साहब ये बात कहते रहे, हम फ्रांस से कैसे मुकाबला करेंगे कि मईशत के मामलात, हान साहब ने कहा हमारे फ्रांस और यूरोप के साथ जुड़े हुए हैं, और आज मियां शहबाज शरीफ साहब उसी साथ में रसूल के साथ बगलगीर होकर उसके हाथ के अपने हाथ को रख के इस बात को साबित कर रहे हैं कि हम इस्लामी भाईचारे के ऊपर यकीन नहीं रखते। ये जो मोहब्बतों वाला हाथ उसके हाथ के ऊपर डाला गया, क्या कभी इस हाथ को डॉक्टर आफिया सिद्दीकी के लिए भी उठाया गया? क्या कभी इस हाथ को डॉक्टर आफिया सिद्दीकी की बादयाबी के लिए भी इसको हरकत दी गई? क्या कभी इस हाथ से कोई ऐसी तहरीर को लिखा गया जिससे हमारी बहन को रिहाई मिल जाए? क्या इन हाथों ने कभी कोई ऐसी तहरीरों को भी लिखा जिससे अहले कश्मीर के दुखों का मुदावा हो जाए? क्या कभी इन हाथों ने ऐसी तहरीरों को लिखा जिसमें जिसके जरिए बंगाल में होने वाले जुल्म का मुदावा कर दिया जाए? क्या अब्दुल कादर मुल्ला शहीद, क्या प्रोफेसर आदम शहीद, क्या दीगर मुसलमान रहनुमा जिन्हें इस्लाम और पाकिस्तान की मोहब्बत की वजह से बांग्लादेश में सुलियों के ऊपर लटकाया गया, क्या कभी ये हाथ उनके लिए भी हरकत में आया? हजरात ग्रामी कदर बर्मा के अंदर मुसलमानों के वजूदों को काटा गया, मुसलमान औरतों के गिरेबानों को चाक किया गया, उनकी गर्दनों को काटा गया, उनके जिस्म के हिस्सों को काटा गया, मुसलमान बच्चों के गोश्त के टिक्के बनाए गए, मुसलमानों की मस्जिदों को नजर आतिश किया गया, मुसलमानों के वजूदों के साथ कबाबों को बनाया गया, उन कबाबों को खाया गया। क्या कभी ये हाथ जो है उन मजलूमों के लिए भी हरकत में आए
वजह क्या है? वजह यह है कि हम इस बात को फरामोश कर चुके हैं कि अखुवत इसको कहते हैं। चुभे कांटा जो काबुल में, तो हिंदुस्तान का हर पीरो जवां बेताब हो जाए। हजरत रसूलुल्लाह ने तो मुसलमानों के दरमियान अखुवत को वादे तौर पे बयान कर दिया कि मुसलमान एक जस्ते वाहिद की मानद हैं। जब एक हिस्से को तकलीफ होती है, पूरा जिस्म ना भी चाहे उस दर्द को महसूस करने पे मजबूर होता है। हजरत ग्रामी कदर छिंगली के नाहुन का मामूली सा छिलतर अगर ज्यादा उतर जाए, नेल कटर से नाहुन काटते हुए आप उस छिलतर के जो चोट होती है, जो कसक होती है, उसको अपने दिल में उतरता हुआ महसूस करते हैं। बार बार आंखों से उस नाहुन को देखते हैं, उंगली को कभी मुंह रखकर थूक लगाकर उसको फाका देने की कोशिश करते हैं, कभी उंगली को अपनी दूसरी उंगली से दबाकर उसको आराम पहुंचाने की कोशिश करते हैं। हजरत ग्रामी कदर, ये क्या चीज है जो छिंगली से उतरने वाले नाहुन के दर्द को पूरे जिस्म के ऊपर जो है तारी कर देती है? यही वजदबा है जिसका जिक्र अल्लाह ने कुरान में किया, इन्नमल मोमिनूना इख्वा, मोमिन आपस में भाई भाई हैं। एक मोमिन को गुजन पहुंचता है तकलीफ, दूसरा मोमिन दिल में महसूस करता है। दावत इब्राहिम यही है। रिश्ते जुग्राफिये से नहीं बनते, इलाके से नहीं बनते, पार्टी से नहीं बनते, बरादरी से नहीं बनते, बल्कि रिश्ते अगर बनते हैं कादर मुतलक की तौहीद की वजह से बनते हैं। अल्लाह तबारक व ताला ने कुरान मजीद में सैयदना नूह का दर्जनों मरतबा जिक्र किया। सैयदना लूत का मैंने बकायदा तौर पे खुद गिना, 27 मरतबा अल्लाह ने जिक्र किया, 27 मरतबा हजरत लूत का जिक्र किया, और जब भी जिक्र किया एक ही अल्फाज के साथ किया, फन जईनाहू वाहलाहू अजमाइन, हमने उसको भी बचा लिया, उसके अहले हाना को भी बचा लिया, इसको नहीं बचाया। इल्ला अजूजन फिल गाबिरीन, लेकिन एक बुढ़िया जो कि अकद के ताल्लुक के साथ लूत की बीवी तो थी, लेकिन मनहज के लिहाज से लूत के रास्ते पे नहीं थी, हमने उसको पीछे रहने वालों में शामिल कर दिया। अल्लाह ने सूरह तहरीम में अजवाज मुतहरात को भी और मुसलमान औरतों को भी और मुसलमान मर्दों को भी बसीरत की तरफ एक उनकी बड़ी जबरदस्त रहनुमाई की। कहा अगर बख्शी हुई रूहों को देखना है औरतों में से, तो फिरौन की बीवी आसिया को देखो, और बख्शी हुई रूहों को देखना है मरियम बिनते इमरान को देखो, और अगर अदाब याफ्ता औरतों को देखना है तो नूह और लूत की बीवियों को देखो। एक तरफ फिरौन की जोजा है जो दुनिया के अंदर अल्लाह तबारक व ताला का बहुत बड़ा बागी है, लेकिन ईमान और ईकान पे रास्ते पे चलने की वजह से अल्लाह को इससे इतना प्यार है, अल्लाह ताला ने उसकी मिसाल को कुरान मजीद का हिस्सा बना दिया। और दूसरे नूह और लूत की बीवियां हैं, कानता तहता बदईनी मिन इबादिना सालिहैनी फखानतहुमा फलम युगनी अनहुमा मिनल्लाही शैया, नबियों के बिस्तरों पे सोने वालियां, नबियों के साथ सुबह शामों को बिताने वालियां, जब उन्होंने अपने शोहरों की दावत को नहीं माना, फखानतहुमा फलम युगनिया अनहुमा मिनल्लाही शैया, जब उन्होंने खयानत के रास्ते को इख्तियार किया तो फिर उनकी खयानत उनके किसी काम नहीं आई। कयामत के दिन जहन्नम की आग को बड़काया जाएगा, बड़े बड़े मुजरमों को डाला जाएगा, साथ ही ये भी कहा जाएगा कि लदहुलन नारा दाहिलीन, नूह और लूत की बीवी तुम भी इसी जहन्नम में दाखिल हो जाओ। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का वालिद क्या है? ईमान से हटा हुआ है। अल्लाह ने कहा इब्राहिम की सारी जिंदगी तुम्हारे लिए नमूना है, लेकिन इब्राहिम की एक बात तुम्हारे लिए नमूना नहीं। अल्लाह इब्राहिम जैसे बाप की बात भी एक बात ऐसी है, क्या उसकी सीरत में भी एक बात ऐसी है जो हमारे नमूना नहीं? कहा हां हां, इब्राहिम ने अपने बाप को मुहातिब होके कहा था, इल्ला कौला इब्राहिम अली अभी ही लास्तक फिरन्न लक, जब इब्राहिम ने अपने बाप को कहा था मैं तुम्हारे लिए दुआएं मगफिरत करूंगा, चूंकि वो मुशरिक था, इब्राहिम इमामुल मुअक्खिदीन था, इब्राहिम की पूरी जिंदगी हुज्जत है, लेकिन बाबा आदर के लिए दुआ का इरादा करना या दुआएं मगफिरत करना तुम्हारे लिए हुज्जत नहीं है। हजरत ग्रामी कदर नूह अलैहिस्सलाम का बेटा पानी में उनकी आंखों के सामने बह गया,
इन अबनी मिन नहली व इन वादक अल हक व अंत हकमुल हाकिमीन। अल्लाह मेरा बेटा मेरे अहल में शामिल है, अल्लाह आंखों के सामने डूब रहा है, कहां जाऊं। कइन्नहु लैसा मिन नहलिक इन्नहु अमलुन गैरु साले फला तसल्ली मा लैसा लक बिही इल्म इन्नी आईजुका अन तकूना मिनल जाहिलीन। ऐ नू आपका बेटा तो है लेकिन आपके अहल में शामिल नहीं। पैगंबर का अहल सिर्फ वो होता है जो पैगंबर की दावत को मानता है। आइंदा के बाद ऐसा सवाल किया तो इल्म के ज़िया का अंदेशा है, इल्म के छिन जाने का अंदेशा है। का रब्बी इन्नी औज़ु बिका अन असअलका मा लैसा ली बिही इल्म मा लैसा ली बिही इल्म। अल्लाह मैं आपकी पनाह में आता हूं, मैंने ऐसा सवाल किया। इन्नी औज़ु बिका अन असअलका मा लैसा ली बिही इल्म। अल्लाह मैंने ऐसा सवाल किया जिसका मुझको इल्म ना था। वइल्ला तगफिर ली व तरहमनी अकुम मिनल खासिरीन। अल्लाह अगर आपने मुझे मुआफ ना किया, मेरे पे रहम ना किया तो मैं घाटा पाने वालों में शामिल हो जाऊंगा। अल्लाह ने अपनी रहमतों और बरकात का नदूल फरमा दिया, कहा नू आपके ऊपर रहती दुनिया तक बरकात की बरखा बरसती रहे। एक और मिसाल पे गौर कीजिए, अबू लहब कुरैशी, अबू लहब मुत्तलबी, अबू लहब हाशिमी, अबू लहब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सगा चचा अबू लहब, दुनिया के सबसे आला कबीले से ताल्लुक रखने वाला अबू लहब, साहिब हुस्नो जमाल अबू लहब, साहिब जाहो वजाहत अबू लहब। लेकिन जब दावत मुस्तफा को नहीं मानना, जब दावत तौहीद को नहीं मानना, तो अल्लाह ने क्या कहा? तब्बत यदा अबी लहब व तब मा अगना अनहु मालूहू अमा कसब सयसला नारन जात लहब हम्मालत हतब फी जीदिहा हबलुम मिन मसद। अल्लाह ने ऐलान फरमा दिया, ये जो दावत तौहीद का इनकार करने वाला अबू लहब है, ऊंचे कबीले से होने के बावजूद भी ना उसका माल उसके किसी काम आया, ना उसका कमाई उसके किसी काम आई, और उसकी बीवी जो है वो भी अंजाम के अंदर उसी के साथ होगी। फी जीदिहा हबलुम मिन मसद, और उसके गले के अंदर मूंझ की रस्सी या होगा। हजरात ग्रामी के अंदर मद्दे मुकाबिल हबशी बिलाल, काली रंगत वाला बिलाल, चिपटी नाक वाला बिलाल, छोटी कामत वाला बिलाल, आका मेराज से पलटे जन्नत को देख के आए थे। काइना बिलाल, बिलाल को बुलाया गया, दो जन्नत के अंदर हजरत रसूलुल्लाह ने दो सहाबा के आसार को देखा, एक हजरत उमर फारूक की बीवी को अपने महल में चलते हुए देखा, और एक बिलाल के जूतों की आहट की आवाजों को जन्नतों में सुना। कहा बिलाल मैं जन्नतों की सैर करके आया हूं, मैंने क्या देखा? वहां पर तेरे जूतों की आहट की आवाज आ रही थी। मैंने जूतों की आहट की आवाज सुन के पूछा, ये किसके जूतों की चाप की आवाज है? कहा ये आपका हादिम बिलाल है, चलता जमी के ऊपर है लेकिन जूतों की आहट की आवाज जन्नतों में सुनाई देती है। हजरात ग्रामी कदर वो क्या चीज है जिसने बिलाल को इतना मुकद्दस बना दिया, इतना मोहतरम बना दिया? हजरात ग्रामी कदर एक आवाज है जो एम्पलीफायर के जरिए 500 मीटर के फासले पे जाती है, एक आवाज है जो टेलीविजन की स्क्रीन के जरिए हजारों किलोमीटर के फासले पे जाती है। लेकिन बिलाल तेरे नसीब का आलिम क्या है? तू चलता जमीन के ऊपर है लेकिन तेरे जूतों की आहट की आवाज जन्नतों में सुनाई देती। हजरात ये जो मोहब्बतों का ताल्लुक है, ये जो मोहब्बतों की निस्बत है, ये लिल्ला फिल्ला है। जिसकी मोहब्बत ली वजहिल्ला है, जिसकी मोहब्बत अल्लाह की जात के लिए है, वो दुरुस्त मोहब्बत के रास्ते पे कारबंद है। और जिसकी मोहब्बत अपने मफाद के लिए है, अपनी पार्टी के लिए है, अपनी बरादरी के लिए है, वो नाकाम और ना मुराद है। अल्लाह ने उस हिज्ब का जिक्र किया, उस पार्टी का जिक्र किया जिसका वाली, जिसका मुतवल्ली ना इमरान खान है, ना मियां नवाज है, ना जरदारी है। उस पार्टी का सरबरा खुद मालिक कायनात है। उस पार्टी का मुतवल्ली, उस पार्टी का वली खुद अल्लाह की जात है। हजरात ग्रामी कदर वो जो अल्लाह की जमात है, वो जो अल्लाह की पार्टी है, उसकी निशानी क्या है? वमन यतवल्लल्लाह
وَرَسُولَهُ وَالَّذِينَ آمَنُوا فَإِنَّ حِزْبَ اللَّهِ هُمُ الْغَالِبُونَ. جس کو اللہ سے پیار ہے, رسول اللہ سے پیار ہے, اہل ایمان سے پیار ہے, وہ اللہ کے حزب کا رکن ہے. اور جب ایسے لوگ جمع ہوتے ہیں اور جمعیت بنتی ہے, وہ حزب اللہ کے مقام پہ فائد ہوتی ہے. پھر یاد رکھو, فَإِنَّ حِزْبَ اللَّهِ هُمُ الْغَالِبُونَ. اللہ کی جماعت کو دنیا کی کوئی پارٹی شکست نہیں دے سکتی. آج ہماری مذہبی جماعتیں پتا کیوں شکست کھاتی ہیں؟ کبھی مفاد کے لیے عمران کے ساتھ ہوں, کبھی مفاد کے لیے میاں نواز کے ساتھ ہوں, کبھی مفاد کے لیے زرداری کے ساتھ ہوں. جب مجھے اپنا مفاد ہوتا ہے میں مومنوں کے بلا دیتا ہوں, اور جب مجھے مفاد ہوتا ہے میں مومنوں کے سامنے جھک جاتا ہوں. مجھے فتح کہاں سے ملے گی؟ فتح مجھے تب ملے گی, وَمَنْ يَتَوَلَّ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَالَّذِينَ آمَنُوا فَإِنَّ حِزْبَ اللَّهِ هُمُ الْغَالِبُونَ. جس کو اللہ سے پیار ہے, جس کو رسول اللہ سے پیار ہے, جس کو اہل ایمان سے پیار ہے, فَإِنَّ حِزْبَ اللَّهِ هُمُ الْغَالِبُونَ. اللہ کی جماعت کائنات میں غالب آ کے رہے گی, اور انشاءاللہ اللہ کی جماعت کائنات میں ضرور غالب آئے گی. وہ یہ دعوت ہے جو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعوت ہے, اور اس سے ہمیں رہنمائی حاصل کرنے کی ضرورت ہے. اگر یہ رہنمائی ہم کو حاصل ہو جائے تو امت کے تمام درد و دکھوں کا مداوع ہو سکتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ میں صحیح معنوں میں عقیدہ برا والولا کو سمجھنے کی توفیق دے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. الحمدللہ الحمدللہ نحمدہ ونستعینہ ونستغفر ونؤمن به ونتوکل علیه ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من یهده اللہ فلا مضل له ومن یضلل فلا هادی له واشهد ان لا اله الا اللہ واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فان خیر الحدیث کتاب اللہ وخیر الهدی هدی محمد صلی اللہ علیہ وسلم وشر الامور محدثاتها وکل محدثة بدعة وکل بدعۃ ضلالہ وکل ضلالۃ فی النار. حضرات گرامی قدر, یہ وطن ایک اسلامی جمہوری ریاست ہے جس کے قیام کا مقصد اللہ تبارک و تعالیٰ کے دین کو غالب کرنا تھا, لیکن افسوس کی بات یہ ہے یہاں پر آئے دن مختلف طرح کے ایجنڈاز جو ہیں ان کو مسلط کیا جاتا ہے. کبھی عورت مارچ کے نام پر, کبھی ٹرانسجینڈر بلوں کے نام پر, اور اب آئے دن ہولی, دیوالی, کرسمس کے تہواروں کے نام کے اوپر مسلمان امت کی ڈائریکشن کو جو ہے بدلنے کی کوشش کی جا رہی ہے. مسلمانوں کے تہوار متعین ہیں, عید الفطر ہے یا عید الاضحیٰ ہے. کیا آپ نے کبھی کسی ہندو یا عیسائی کو عید الاضحیٰ کے موقع پہ بکرا ذبح کرتے دیکھا ہے؟ کیا کبھی آپ نے کسی عیسائی یا ہندو کو مسلمانوں کے ماہ مبارک رمضان کے روزے رکھتے دیکھا ہے؟ اس لیے کہ یہ تقاضا ہی عجیب ہے کہ ہم ہندوؤں اور عیسائیوں سے تقاضا کریں کہ تم عید قربان کے موقع پہ جانوروں کو ذبح کرو اور رمضان کے روزے رکھو. اگر ایسا ہوتا تو مسلمان ہوتے, عیسائی یا ہندو یا یہودی نہ ہوتے. حضرات گرامی قدر, بقائے باہمی کا تقاضا یہ ہے ہم یہودیوں, عیسائیوں, مسیحی برادری کے لوگوں اور ہندوؤں کے ساتھ ایک رکھ رکھاؤ والا معاملہ کریں. وہ اپنے دائرہ کار میں اپنی مذہبی رسومات کو, اپنی عبادات کو ادا کرنا چاہیں, ہم ان کے اوپر کوئی روک ٹوک نہ کریں, لیکن ان کی عبادات اور ان کے رسوم و رواج کو خود اختیار کر لینا یہ بڑی بے حمیتی اور بغیرتی کی بات ہے. جو کسی قوم کی مشابہت کو اختیار کرتا ہے وہ انہی میں سے ہوتا ہے. حضرات گرامی قدر, ہم ہندوؤں کی عبادت گاہوں سے تعرض نہیں کرتے, ہم مسیحیوں کو گرجا گھروں میں جا کے عبادات سے نہیں روکتے, لیکن تو کس طرح کا مسلمان ہے جس کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات کے اندر یا ان کی تثلیث کے اندر فرق نظر نہیں آتا, جسے اللہ تبارک و تعالیٰ کی توحید کے اندر اور معاذ اللہ ہندوؤں کے بھگوان کے اندر کوئی فرق نظر نہیں آتا, چاہے خان صاحب ہوں یا میاں صاحب ہوں, اس قسم کی حرکات سارے ہی کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. کرسمس کے کیک کو کاٹنے والوں کے اندر کئی مرتبہ مذہبی جماعتوں کے مائی دین بھی موجود ہوتے ہیں.
जो हैर सगाली के तौर के ऊपर बकायदा तौर के ऊपर जो है क्रिसमस का केक काट के मुसलमानों के रसूम और रवाज से बेवफाई कर रहे होते हैं। हजरात ग्रामी के अंदर हालिया याम के अंदर कायद आजम यूनिवर्सिटी के अंदर जिस अंदाज में होली को मनाया गया, और आपको पता है होली का त्यौहार जहाँ पर हिंदुओं का एक मजहबी समाजी त्यौहार है, वहाँ पर इस त्यौहार के अंदर कई ऐसी बातें मौजूद हैं जो अहलाकी एतबार से नामुनासिब हैं। रंगों को उछालना, लड़के लड़कियों का अहतलात है, चेहरों के ऊपर रंग फेंके जा रहे हैं, कपड़ों के ऊपर रंग फेंके जा रहे हैं, तमाशा बनाया जा रहा है। और ऐसे आलम के अंदर मुसलमान उलमा जब नोटिस लेते हैं तो उसके ऊपर जो है यूनिवर्सिटी की इंतजामिया और एच ई सी की इंतजामिया जो है वो भी इस बात को तस्लीम करती है वाकई ये गलत हुआ। तो हमारे अपने मुल्क का जो एक वफाकी वजीर राना तनवीर साहब हैं वो मैदान अमल में हम ठोंक के आ जाते हैं, इसमें कौन से हरज की बात है, इसमें कौन सी कबाहत की बात है। राना तनवीर साहब, आपको कोई हरज नजर नहीं आता, आपको कोई कबाहत नजर नहीं आती, इसलिए कि आप मुसलमानों की जो शनाख्त है उस शनाख्त को ज़िबा करना चाहते हैं, उस शनाख्त को कुचलना चाहते हैं। अगर हमने होली दिवाली ही मनानी थी तो हमें हिंदुस्तान से अलहदा होने की जरूरत क्या थी? अगर हमने गाय ही को माता समझना था तो हमें यहाँ पाकिस्तान में आने की जरूरत क्या थी? राना तनवीर साहब, आप जैसी मर्जी सियासत करें, जो मर्जी पार्टी बादी करें, जितना मर्जी तहरीक इंसाफ के साथ पंजाद माई करें, लेकिन खुदा रहा मुसलमानों के मामलात के अंदर, इलम के मामलात के अंदर मुदाहलत बंद कीजिए। अगर इस तर्ज अमल को ना रोका गया तो हम ये बात बतला देना चाहते हैं, फिर मिंबरों में हराब से अल्लाह की हाकमियत के नारे को लगाकर, फिर मिंबरों में हराब से इस्लामी अकदार के बका के नारे को लगाकर, फिर मिंबरों में हराब से इस्लामी सकाफत के हया के नारे को लगाकर, अल्लाह के फल्लो करम से उलमाए दीन हम ठोंक कर मैदान अमल में उतर आएंगे। अल्लाह के फल्लो करम से फिर ना किसी की मुशावरत को देखेंगे, फिर ना किसी, फिर अल्लाह की किबरियाई का नारा लगाया जाएगा और रसूलुल्लाह की रहबरी का डंका बजाया जाएगा। हजरात ग्रामी कदर, हम आईन और कानून के दायरे में रहकर अमन के साथ और दलील की ताकत के साथ हक बात को करने के कायल हैं। इस मुल्क के अंदर कई मरतबा ला दीनियत को एक एजेंडे के तहत मुल्क के ऊपर मुसल्लत किया गया, कभी रिस्क की तलाश के अंदर, कभी तजारत की तलाश के अंदर, कभी गैरों से डॉलरों और पाउंडों की उम्मीद के ऊपर। हजरत अल्लामा ने बजात तौर पे कहा था, ए ताईर ला होती उस रिस्क से मौत अच्छी, जिस रिस्क से आती हो परवाद में कोताही। मुझे याद है आज टीवी के ऊपर एक प्रोग्राम कई बरस कबल हुआ जिसमें बकायदा तौर पे शराब नोशों की फेडरेशन के जिम्मेदार मौजूद थे, उन्होंने कहा लामा साहब हम आपके सामने ये बात करना चाहते हैं, शराब की तिजारत खुफिया तौर पे जारी और सारी है, इसको ऐलानिया तौर पे करने की इजाजत होनी चाहिए। मैंने कहा क्यों होनी चाहिए? कहने लगे इसके नतीजे के अंदर मुल्क के इंफ्रास्ट्रक्चर को मजबूत किया जाएगा, इसके नतीजे के अंदर सड़कों के जालों को बिछाया जाएगा, पुलों को बनाया जाएगा, पाकिस्तान की तरक्की और इस्तेहकाम के लिए फंड्स को लगाया जाएगा। मैंने कहा हम ये बात इसलिए कबूल नहीं कर सकते, कल तवाइफ ये बात कहें हम प्रोस्टिट्यूशन के इंस्टीट्यूशन को बकायदा तौर के ऊपर एस्टेब्लिश करने के बाद हमारे धंधे की कमाई को मुल्क की सड़कों पर लगाया जाएगा, हमारे धंधे की कमाई को जनाब पुलों के बनाने के ऊपर लगाया जाएगा। हम इस बेगैरती के रिस्क को कबूल नहीं कर सकते। हमारी निगाह अगर होती है तो मालिक कायनात की तरफ से मिलने वाले रिस्क पे होती है। अल्लाह तबारक व ताला रज़ा के हकीकी है। रिस्क की तमन्ना तलाश कभी हमें फ्रांस के गुस्ताख सदर के साथ गले मिलने पे मजबूर कर देती है, और रिस्क की तमन्ना तलाश कभी मलूना आसिया को मुल्क से भगाने के ऊपर मजबूर कर देती है, और रिस्क की तलाश कई मरतबा मुल्क के अंदर औरत मार जैसे फजूल और बेगैरती के ऊपर मबनी जो प्रोग्राम है उनको जनाब जारी करने के ऊपर मजबूर कर देती है। औरत मार्च के खिलाफ बकायदा तौर के ऊपर कानूनी पिटीशंस को जब फाइल करने की बारी आई तो जवाब मिला बैनुल अक्वामी हकूक इंसानी के इदारे, हम जिंस परस्ती की हिमायत करने वाली इन बदमाश औरतों और इन फाशा औरतों की हिमायत के लिए मैदान अमल में उतर चुकी हैं, वो इस बात को कबूल करने के ऊपर तैयार नहीं है कि गेज राइट्स और लेस्बियन राइट्स और बाईसेक्सुअल ट्रांसजेंडर एक्टिविटी के ऊपर किसी किस्म के कदम को आयद किया जाए। और इन त्योहारों के अंदर और इन बेगैरती के ऊपर मबनी इवेंट्स के मौके पर मुस्लिम लीग के
और तरीके इंसाफ के बड़े बड़े जिम्मेदार भी अंदर ही फिर रहे होते हैं और इस बात का ऐलान कर रहे होते हैं, क्या फर्क पड़ता है मुस्लिम लीग के नाम के ऊपर जनाब इस्लाम का नारा लगा के तुम्हारे मौलवियों के वोट को हासिल कर लेंगे और तहरीक इंसाफ के नाम के ऊपर इंसाफ की बात को करके तुम्हारे सारों को जो है तुम्हारी आंखों में धूल को झोंक देंगे। मुसलमान अपनी आंखों से देख रहा होता है ये जो निकाह की मुहालफत करने वाली औरतें और बगैरती की हिमायत करने वाली औरतें, इनके साथ हमारे इलाके का MNA भी जा रहा है, MPA भी जा रहा है, लेकिन वो क्या कर सकता है, वो वोट दे या ना दे उसके डब्बे के अंदर से पर्चियां बरामद उसी MPA के अंदर से होंगी, उसी MNA के अंदर से होंगी। हज़रात-ए-गिरामी कदर हम इस बात का ऐलान करना चाहते हैं इस वतन के किबला काबा को मक्का से हटाकर और नजरियाती किबला काबा को मदीना से हटाकर वाशिंगटन की तरफ लेके जाने वाले, बीजिंग की तरफ लेके जाने वाले और लंदन की तरफ लेके जाने वाले इंशाल्लाह नाकाम भी रहेंगे, नामुराद भी रहेंगे। इस्लाम का फुरेरा सर बुलंद रहेगा और अल्लाह अकबर और हजरत रसूलुल्लाह की राहबरी की बात होती रहेगी। हजरत ग्रामी का दूसरी अहम बात जिसकी तरफ आपकी तवज्जो को मबजूल करवा के अपनी बात को वाइंड अप करना चाहता हूं वो ये है कि अल्लाह के फजल करम से हर साल ईद उल फितर भी और ईद उल अज़हा भी हम मीनार पाकिस्तान ग्राउंड में जो है अदा करते हैं। हमारे पास बकायदा तौर के ऊपर NOC मौजूद है, हमारे पास बकायदा तौर के ऊपर परमिशन के लेटर मौजूद हैं, लेकिन हर साल कोई ना कोई ऐसी हरकत की जाती है जिसका मकसद ज़हनी अज़ियत देना, टॉर्चर देना और जानबूझ के एक फसाद को हवा देना होता है। हज़रात-ए-गिरामी का लकीरानी सर्कस पिछली मरतबा औरतों की ईदगाह में लगाई गई और आज कय्यम बेटा अपनी टीम के साथ वहां पे विजिट करने के लिए गया तो इतला दी दोनों ग्राउंडों के अंदर NOC के बावजूद लकीरानी सर्कस को लगाने की जो है कोशिश की जा रही है। मैं हुक्काम बाला को जिले की इंतजामिया को मुतनब्बे करना चाहता हूँ, ये खिलवाड़ जो आप मुसलमानों की ईदों के साथ खेलते रहते हैं इस खिलवाड़ को बंद किया जाए, इस तमाशे को बंद किया जाए, लकीरानी सर्कस को वहां से उठाकर किसी और मुकाम के ऊपर मुंतकिल किया जाए। हम यहाँ पर तमाशा नहीं लगाना चाहते, हम यहाँ के ऊपर जलसे जुलूस और इज्तिमात और एहतजाज नहीं करना चाहते, लेकिन इंशाल्लाह ईद का खुतबा, ईद का इज्तिमा लकीरानी सर्कस वहां पर नहीं होगी, इंशाल्लाह ईद वहां पर होगी। बतलाइए इंशाल्लाह ईद वहां पर सर्कस नहीं होगी, ईद इंशाल्लाह वहां पर होगी। और अल्लाह के फजल करम से हजरत अल्लामा शहीद की रिवायात के मुताबिक अलमे हक को उठाया जाएगा और गुस्ल और पगोड़ों का पूरा इंतजाम और मुसलमानों की ईद के अंदर गुलगुबाड़ा करने वाले और खेल तमाशा लगाने वाले और सर्कस करने वालों को इंशाल्लाह वहां से भगाया जाएगा। शब गुरेदा होगी आहर जलवाए खुर्शीद से और ये चमन मामूर होगा नगमाए तौहीद से। इन अल्लाह यामुरु बिल अदल वल एहसान व ईता इज़िल कुरबा व यनहा अनिल फहशाइ वल मुनकर वल बग़्य सुभान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून व सलामुन अल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। 6:15 बजे इंशाल्लाह ईद उल अज़हा की नमाज मीनार पाकिस्तान ग्राउंड में अदा की।